हेलो गाइस, ये है मेरा पुराना वीडियो। और ये वीडियो मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि ये वीडियो मैं बारिश के टाइम पे बनाई थी, जिसमें पेड़ पौधे काफ़ी सुंदर और हरे भरे नज़र आ रहे थे। मेरे घर से 5 किलोमीटर दूर पे एक छोटा सा वाटरफॉल है जिसे मैं देखने गई थी। और ये वाटरफॉल बहुत ही फेमस है, बट मैंने कभी देखा नहीं था। यहाँ पे पेड़ पौधे मुझे बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगे और हरे भरे में तो और ही सुंदर लग रहे थे। अब हम वाटरफॉल पहुंच गए और ये देखिए छोटा सा वाटरफॉल काफ़ी सुंदर था। और हम शाम को आए थे तो हम जल्दी जल्दी वीडियो बनाए, फ़ोटो क्लिक किए और अपने घर चले